ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल आपके बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए संकल्पबद्ध है। बच्चे शिक्षा के साथ साथ अन्य क्षेत्रों में भी उत्कृष्ट प्रदर्शन कर रहे हैं, तो ऐसी ही ताज़ा खबरों से आपको रूबरू कराते हैं GIS क्रॉनिकल्स के माध्यम से। Good evening, ladies and gentlemen. You are watching GIS Chronicles Yearly News Roundup. I, Arush Jain. And I, Mitali Jain, welcome you from the GIS studio. We are here reporting to you all the important news and events about GIS for the academic session 2022-23 and 2023-24. Let's have a look at the headlines. Results of the 10th and 12th announced for the session 2021-22 and 2022-23, and the scholars of GIS came out with flying colors. Inauguration of shooting range done by Honorable Mrs. Rajkumari Rathor, a winner of Arjuna Award. Inauguration of swimming pool in Olympic Club, a venture of GIS done by respected Sri Santosh Sahuji. Annual exhibition depicting the varied cultural heritage of India and world conducted in 2022 and 2023 under tag Bharat Darshan and Vasudev Kutumbakam respectively. Summer sports carnival successfully completed in May 2023 to enhance the sportsmanship and holistic development in the scholars. Selection of junior and senior senate members along with various activity club in charges who were invested with various responsibilities. The ceremony was graced by dynamic command net at Dhana Camp, Colonel Verghese. Independence Cup 2022 and 2023 hosted by GIS, where in 2022 GIS came out as winner and in 2023 GIS was held as first runner-up with Army Public School as winner. Scholars organized a beautiful Teachers Day program to honor their teachers. Inauguration of dance studio done by respected Mrs. Raina Sahu on 2nd September 2023. West Zone rifle shooting hosted by GIS in December 2022. Many scholars made us proud in the year 2022 and 2023 with their zeal driven by grabbing the Sports Excellence Award. GIS presents COVID-19 Scholarship under the title Sri Santosh Sahuji Scholarship, which provides free education to these scholars who lost an earning member in the pandemic. That's all for the headlines. Now it's time for a small break. We will return shortly with news in detail. This program is sponsored by Great Men International School. रोहन बेटा उठो, स्कूल जाना है, लेट हो जाओगे। मम्मी आज मुझे स्कूल ले जाना क्योंकि मेरा पेट दर्द कर रहा है। क्यों, क्या हुआ बेटा, दवाई दूँ क्या? नहीं, मैं थोड़ी देर में ठीक हो जाऊंगा। चलो ठीक है, आज मत जाओ, आराम करो। कुछ देर बाद। मम्मी, मैं बाहर खेलने चला जाऊँ, मुझे अब अच्छा लग रहा है। क्यों बेटा, अभी तो तुम्हें पेट में दर्द था, ठीक हो गया क्या? हाँ, मुझे अच्छा लग रहा है। ठीक है, चले जाओ। यस। प्लेग्राउंड में बच्चे खेलते हुए। रोहन, आज तू स्कूल नहीं गया? मैंने तो पेट दर्द का बहाना बना दिया, लेकिन तुम क्यों नहीं गए? मेरा तो सेकंड सैटरडे ऑफ था। अच्छा, सच बताओ तो मुझे मेरा स्कूल बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। लेकिन मुझे तो मेरा स्कूल बहुत अच्छा लगता है। तुझे पता है मुझे स्कूल में बैग नहीं ले जाना पड़ता। क्या, बैग नहीं ले जाना पड़ता? हाँ, मुझे स्कूल में ब्रेकफास्ट और लंच भी मिलता है। तेरा स्कूल तो बड़ा अच्छा है यार, मुझे भी तुम्हारे स्कूल जाना है। चलो मेरे घर मम्मी पापा से बात करते हैं। हाँ चलो। बच्चे घर जाते हुए। अरे घंटी बज रही है, जाकर देखो जरा, सुबह से पेपर पढ़ रहे हो। ठीक है, देख रहा हूँ। बेटा आ गए तुम? हाँ, और देखो मेरा दोस्त भी आया है। अरे मनन, कैसे हो बेटा, आओ अंदर आ जाओ। मम्मी पापा, मुझे भी मनन के स्कूल जाना है। मनन, बताओ तुम अपने ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल के बारे में। हेलो अंकल आंटी, मैं ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ता हूँ, जहाँ पर पढ़ाई के साथ साथ कई सारी एक्टिविटीज कराई जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, स्विमिंग, शूटिंग, टाइकोंडो, वॉलीबॉल एक्सेट्रा। अंकल आंटी, एक बार आप भी हमारे ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल आकर देखिए। अच्छा ठीक है बेटा,
लग रहा है तुम बहुत एक्साइटेड हो इस स्कूल के लिए, तो फिर हम ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल में एडमिशन के बारे में पता करते हैं। एडमिशन ओपन फॉर सेशन 2024-25, पावर्ड बाय ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल, शेयरिंग नॉलेज एंड क्रिएटिंग हैप्पीनेस। नाउ आई वेलकम माय को एंकर सौम्या सेन फॉर हिंदी न्यूज इन डिटेल। अब खबरें विस्तार से। हमारा विद्यालय प्रतिभावान छात्रों को विद्यालय स्तर पर सर्वश्रेष्ठ परीक्षा परिणाम प्राप्त करने पर 25,000 रूपए, 95% से अधिक अंक प्राप्त करने पर 20,000 रूपए, 90% से अधिक अंक प्राप्त करने पर 15,000 रूपए, 85% से अधिक अंक प्राप्त करने पर 10,000 रूपए, 80% से अधिक अंक प्राप्त करने पर 7,000 रूपए की प्रोत्साहन राशि छात्रवृत्ति के रूप में प्रदान करता है। उपरोक्त निम्नलिखित छात्रों ने शैक्षणिक सत्र 2021-22 में हमें गौरवान्वित किया। कक्षा 12वीं की रिमी जैन, विदुषी यादव, कक्षा 10वीं सृजन वर्मा और आदिश्री सिंह। अब आते हैं सत्र 2022-23 के चमकते सितारों पर। कक्षा 12वीं के अश्मित ठाकुर, याशिका साहू, कक्षा 10वीं के हर्षित पाठक और गौरी गुप्ता रहे। लौकिक शिक्षा के क्षेत्र में तो जीआईएस विद्यालय की प्रतिभाएं अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन कर ही रही हैं। साथ ही साथ खेल के क्षेत्र में भी खिलाड़ी अपनी प्रतिभा का शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। CBSE वेस्ट जोन टाइकोंडो कंपटीशन, MP स्टेट लेवल टाइकोंडो, शूटिंग एवं वॉलीबॉल कंपटीशन में खिलाड़ियों ने गोल्ड, सिल्वर एवं ब्रोंज पदक प्राप्त किए हैं। जैसे कक्षा 12वीं की भूमि यादव ने नेशनल टाइकोंडो चैंपियनशिप 2022 में सिल्वर मेडल हासिल किया, वहीं 2023 में CBSE वेस्ट जोन टाइकोंडो कंपटीशन में कक्षा 10वीं के जय यादव ने गोल्ड मेडल हासिल किया। ग्रेट मैन इंटरनेशनल स्कूल पूरे वर्ष चलने वाली विभिन्न अंतर विद्यालय क्लब प्रतियोगिताओं के लिए भी प्रोत्साहित करता है। विभिन्न क्लब छात्रों की रचनात्मक एवं बौद्धिक प्रतिभा को निखारने के लिए और प्रेरित करने के लिए विभिन्न गतिविधियों का आयोजन करते हैं। GIS के छात्र साल भर में विभिन्न प्रकार के उत्सवों में भाग लेते हैं, जिनमें शैक्षिक लाभ के साथ ही साथ सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व भी होता है। सत्र 2022-23 में GIS शूटिंग रेंज का उद्घाटन अर्जुन अवार्ड से सम्मानित श्रीमती राजकुमारी राठौर के द्वारा किया गया और इसी साल GIS द्वारा सफलतापूर्वक आयोजित CBSE वेस्ट जोन राइफल शूटिंग कंपटीशन, जिसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, दमन और दीव एवं दादर और नागर हवेली से 130 से ज्यादा स्कूलों ने भाग लिया और इसमें 600 से अधिक छात्रों ने अपनी प्रतिभा को दर्शाया। Dear ladies and gentlemen, now it's time for our new segment, Verbal Arena. Let's delve deeper into an important issue. We invite our panel of experts to join us for a spirited discussion on the topic, New Education Policy. I call upon the Director of NCERT, Ms. Adishta Saraf, our esteemed Education Minister, Mr. Puranjay Dixit, and author, Ms. Simi Jain, a representative from Common Folks, Shrimati Kavya Jain Ji and Scholar Representative Tanisha Gandhi. Now I request you all to present your views. With due respect, I would like to present my views first. NEP का कहना है कि कक्षा 5वीं तक बच्चों को अपनी अपनी भाषाओं में पढ़ना चाहिए एवं कक्षा 6वीं से उन्हें इंग्लिश में पढ़ना शुरू करना चाहिए, पर मेरा यह मानना है कि बच्चों को शुरुआत से ही दोनों भाषाओं में पढ़ना चाहिए। यदि वे ऐसा करेंगे तो उनके लिए यह आसान रहेगा, वरना बाद में बदलाव लाना कठिन हो जाएगा। वेट बेटा, आई विल टेल यू मोर अबाउट इट। द न्यू एजुकेशन पॉलिसी प्रोवाइड सम एक्सलेंट फीचर्स सच एज होलिस्टिक डेवलपमेंट, फ्लेक्सिबिलिटी एंड चॉइस, रिडक्शन इन रोट लर्निंग, ग्लोबल प्रस्पेक्टिव एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स इक्वल एक्सेस एंड द नेशनल बुक पॉलिसी। दिस नर्चर्स। रुको मैडम, हमें भी कछु कहना है। एक्सक्यूज मैम, आप एक मिनट रुक जाइए, उन्हें कंप्लीट करने दीजिए। दिस नर्चर्स क्रिएटिव एंड क्रिटिकल थिंकिंग अलॉन्ग विद चॉइसेस एंड ऑप्शंस टू फॉलो देयर पैशन। अरे जो तो हमें बहुत ही कठिन लग रहा है। रुकिए रुकिए मैडम जी, मैं आपको समझाता हूँ। ये नीति एक छात्र की आर्थिक स्थिति को ध्यान में ना रखते हुए उसे उच्च शिक्षा का समान अधिकार देने का वादा करती है। चलिए मैम, अब आप अपने विचार प्रस्तुत करिए। अब कछु समझ में आ रहा है। NEP की कई सारी विशेषताएं हैं, जिसका मेन उद्देश्य बच्चों का संपूर्ण विकास करना है। इस NEP के कारण ही बच्चे अपनी रुचि के अनुसार सब्जेक्ट चूज करते हैं, जो उनका संपूर्ण विकास करने में मदद करता है। चलिए अब चलते हैं उनकी तरफ जो सबको सुन रही हैं और परख रही हैं,
मिस सिमी, आपकी एनईपी पर क्या राय है? हाँ, मैं आप सभी के विचारों से सहमत हूँ। मेरे अनुसार इस शिक्षा नीति से ना ही केवल शिक्षा के मूल्यों बल्कि बच्चों का पूर्ण विकास होता है, जैसे कि शारीरिक, मानसिक और रचनात्मक विकास। थैंक यू एवरीवन फॉर योर व्यूज। आफ्टर लिसनिंग टू ऑल योर ग्रेट पीपल, वी कैन कंक्लूड दैट एनईपी इज बेनिफिशियल। एंड हियर वी कम टू एन एंड ऑफ आवर सेगमेंट वर्बल एरेना। And thank you all for your gracious presence. Zordar taliyan. GIS recognizes the academic achievements of its scholars by facilitating them with excellence awards to the toppers of all grades. Let's take a look at weather forecast for today. Starting with the current conditions, we can see that temperatures right now are at 22 degrees Celsius, with cool winds and colder nights. What we are witnessing today is another feather in the cap of GIS, as we have gathered here to present before you a mesmerizing event celebrating 14th Jinso Day under title Shashwat. Here are some upcoming ventures of GIS, like the AC hostel for residential purpose for the scholars coming from outskirts of Sagar and court for lawn tennis and basketball. That's all for GIS Chronicles, signing off. I am Mitali Jain. I am Arush Jain. And I am Soumya Sen. Goodbye and have a great evening ahead.